very good morning to all student. Once again we are coming to introduce a new topic of class health business studies. As you know very well, in the last few videos we already discussed a very important chapter of this subject, that is in staffing. And you can see that what is the concept of the staffing as well as what are the importance of the staffing process. And you know very well, staffing is a process by which we staff a right person, recruit a right person at a right place at a right time. In the staffing process we are talking about the human resources, how we will recruit a right person at the right job at the right place. So for understanding, for create a better understanding regarding the whole staffing process, let's be discussed all the steps involved in the staffing process in detail. So firstly, let me start the staffing. You know very well, the main concern of the staffing function in an organization is a timely fulfillment of manpower requirement. The need for manpower arises in case starting a new business or expanding the existing one, or at the time of replacing those who recruit, retire, who quit, retire, or transfer or promoted. यानी जो staffing process है, ये एक organization का एक ऐसा step है जिसे हम कह सकते हैं planning, organizing. यानी planning, organizing के बाद management का ये third और very important process है. ये generally तब ज़रूरत पड़ती है जब हम कोई नया बिजनेस स्टार्ट करते हैं या बिजनेस को एक्सपेंड करते हैं या किसी वन पर्सन को किसी दूसरे पर्सन से रिप्लेस करते हैं, क्योंकि वो पर्सन या तो जॉब को क्विट कर गया हो, या तो रिटायर हो गया हो, या तो ट्रांसफ़र हो गया उसका, या प्रमोटेड हो गया किसी अदर जॉब के लिए. सो इन द स्टाफिंग प्रोसेस वी फॉलो द फॉलोइंग स्टेप्स. द फर्स्ट स्टेप इज एस्टिमेटिंग मैन पावर रिक्वायरमेंट. What is a manpower requirement? Manpower requirement involves forecasting and determining future manpower need of the organization. एक organization में future में हमें कितने manpower की ज़रूरत है ये decide करना, उसके बारे में ये forecast करना, it is a first step of the staffing process. It is aim to determine the number and type of employee required. यानी under the first step of the staffing process हम पहले डिसाइड करते हैं कितने नंबर में हमें एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है. और देखो सिंपल सी बात है, नंबर का मतलब क्या है, कितने नंबर में हमें एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है. और टाइप का मतलब यहाँ पर है, टाइप रिफर्स टू द स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन, स्किल और एक्सपीरियंस टू बी परचेज बाय द एम्प्लॉयज़. यानी जो एम्प्लॉयज़ को हम रिक्रूट करेंगे, प्लेस करेंगे अपने ऑर्गेनाइजेशन में, जॉब देंगे, उसकी पास क्या क्वालिफिकेशन, क्या स्किल और क्या एक्सपीरियंस होना चाहिए. व्हाइल असेसिंग द टाइप ऑफ मैन पावर रिक्वायरमेंट, कंपनी शुड ऑल्सो मेक अ पॉलिसी टू अपॉइंट वुमेन पर्सन फ्रॉम बैकवर्ड कम्युनिटीज एंड पर्सन विद स्पेशल एबिलिटीज सच एज फिजिकली चैलेंज, विजुअली एंड हियरिंग इम्पेयर्ड. मैन पावर रिक्वायरमेंट शुड बी translated into specific job description and desirable profile of the occupant. The desired qualification, experience, personality characteristics and so on, this information became the base for looking for a potential employees. Yani in the first step of the staffing process hum manpower requirement estimate karte hain, hame kitne manpower ki zarurat hai, kis type ke manpower ki zarurat hai, उसके पास उस जॉब को पूरा करने के लिए किस तरह का नॉलेज, किस तरह की क्वालिफिकेशन, किस तरह का एक्सपीरियंस होना चाहिए. सो अंडर द फर्स्ट स्टेप ऑफ द स्टाफिंग प्रोसेस वी इन्वॉल्व द टू काइंड ऑफ द एनालिसिस. प्लीज नोट डाउन, वर्कलोड एनालिसिस एंड वर्कफोर्स एनालिसिस. व्हाट इज वर्कलोड एनालिसिस? इट इन्वॉल्व डिटरमाइनिंग नंबर एंड टाइप ऑफ ह्यूमन रिसोर्स रिक्वायर्ड टू परफॉर्म वेरियस जॉब एंड टू अचीव ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्ट. यानी ऑर्गेनाइजेशन के
गोल को या ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए हमें कितने नंबर एंड कितने टाइप के ह्यूमन रिसोर्स की ज़रूरत है, ये होता है वर्कलोड एनालिसिस। वर्कफोर्स एनालिसिस क्या बताता है? इट शोज द नंबर एंड टाइप्स ऑफ ह्यूमन रिसोर्स अवेलेबल विद द ऑर्गेनाइजेशन। एक ऑर्गेनाइजेशन में कितने टाइप के, कितने नंबर के ह्यूमन रिसोर्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं, यानी वर्कलोड कितने नंबर एंड टाइप के ह्यूमन रिसोर्स की ज़रूरत है, एंड वर्कफोर्स कितने नंबर एंड टाइप के ह्यूमन रिसोर्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं। सो द डिफरेंस बिटवीन द ओ वर्कलोड एनालिसिस एंड वर्कफोर्स एनालिसिस विल बी नोन एज द मैन पावर रिक्वायरमेंट। ये बताता है कि हमें कितने लोगों की ज़रूरत है। जैसे एक ऑर्गेनाइजेशन में पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए हमें 15 एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है और करेंटली 8 एम्प्लॉयज़ आर वर्किंग देयर। सो द डिफरेंस बिटवीन द 15 माइनस 8 इज 7 एम्प्लॉयज़। 7 एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है, लेकिन वो 7 एम्प्लॉयज़ की जो ज़रूरत है वो किस टाइप की होनी चाहिए, विच इज़ नोन एज एन एस्टिमेटिंग मैन पावर रिक्वायरमेंट। क्योंकि ये क्यों ज़रूरत है, ये आप पिक्चर से समझ रहे होंगे। पिक्चर में देखो ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ हैं, इसे हम लोग बोलते हैं ओवर स्टाफिंग। ओवर स्टाफिंग इज़ एन अनडिज़ायरेबल सिचुएशन एट लीड्स टू मोर पे और लेस वर्क। यानी हम ज़्यादा ज़्यादा पे कर रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन वर्कर्स को, लेकिन पेमेंट कर रहे हैं। सो एवरी कंपनी नीड्स प्रॉपर एस्टिमेशन ऑफ मैन पावर रिक्वायरमेंट। सच एनालिसिस वुड रिवील वेदर वी आर अंडर स्टाफ्ड, ओवर स्टाफ्ड और ऑप्टिमली स्टाफ्ड। A situation over staffing would require removal or transfer of employees, and a situation of understaffing would necessitate the starting of recruitment process. The aim is to have right number and right kind of people in the right place at the right time. So this is the first step of the staffing process. The second step of the staffing process is recruitment. Recruitment का मतलब क्या होता है, मैं आपको एक simple line से बताता हूँ। Recruitment is a process in which we stimulate the employees or prospective employees and encouraging them to apply for the job, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उस particular job के लिए apply करें, इसके लिए हम recruitment organize करते हैं। रिक्रूटमेंट क्या होता है? इट रेफर्स टू द प्रोसेस ऑफ सर्चिंग फॉर प्रोस्पेक्टिव एम्प्लॉयज, इनकरेज देम टू अप्लाई फॉर द जॉब इन ऑर्गेनाइजेशन। एक ऑर्गेनाइजेशन में एक पर्टिकुलर जॉब के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग उस जॉब को पाने के लिए अप्लाई करें, ये भी एक बड़ा स्टेप है। ये क्यों ज़रूरी होता है, ये भी मैं बता दूँ। देखो, जब भी किसी ऑर्गेनाइजेशन में अगर हमारे पास ऑप्शन कम होंगे तो ज़रूरी है, जैसे अगर हमारे पास एक पोस्ट खाली है, सो सिर्फ एक ही कैंडिडेट आया इंटरव्यू देने के लिए या फिर जो जॉब को लेने के लिए, सो वी डू नॉट हैव अ सफिशिएंट चॉइस, हम उसमें क्या एनालाइज करें। लेकिन व्हेन वी हैव अ लॉट्स ऑफ एम्प्लॉय, लॉट्स ऑफ एप्लीकेंट लाइक 10-20, तो जितना नंबर ऑफ एम्प्लॉयज एप्लीकेंट, नंबर ऑफ एप्लीकेंट ज़्यादा होंगे, उतने ही हमारे पास बेस्ट एम्प्लॉय के सेलेक्शन के चांसेस होंगे। टाइम ज़्यादा लगेगा, कॉस्ट ज़्यादा लगेगा, बट हमें एक सूटेबल एम्प्लॉय मिल पाएगा। So the information generated in the process or writing the job description, the candidate profile may use for developing the situation vacant advertisement. The advertisement may be displayed on the office gate or may be get published. This in step involve locating the potential candidate or determining the source of potential candidate. The aim of recruitment is to create a पूल ऑफ एप्लीकेंट्स बाय लार्ज नंबर ऑफ क्वालिफाइड कैंडिडेट। हम ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को इंड्यूस करें, मोटिवेट करें कि आप मेरे इस पर्टिकुलर जॉब के लिए क्या करें, अप्लाई करें। बोथ इंटरनल सोर्सेज एंड एक्सटर्नल सोर्सेज मे बी यूज ऑन रिक्रूटमेंट। इंटरनल सोर्सेज गिव लिमिटेड चॉइस, वेयर इज एक्सटर्नल सोर्सेज गिव वाइडर चॉइस। ये इंटरनल सोर्सेज ऑफ रिक्रूटमेंट क्या होते हैं, एक्सटर्नल सोर्सेज ऑफ रिक्रूटमेंट क्या होते हैं, इन ये अपकमिंग वीडियोज़ में आप पढ़ोगे कि रिक्रूटमेंट यानी कि एम्प्लॉयज जो एप्लीकेंट्स होते हैं उसके दो सोर्स होते हैं। एक, आप अपने एम्प्लॉयज अपने एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज में से किसी को उस पोस्ट के लिए सेलेक्ट कर लो, या बाहर से एडवर्टाइजमेंट करा के प्लेसमेंट कंसल्टेंट्स के थ्रू, कंपेयर सेलेक्शन के थ्रू आप एम्प्लॉयज को रिक्रूट करो। सो इट इज डिपेंड ऑन यू। सो दिस इज द सेकेंड स्टेप ऑफ द स्टाफिंग प्रोसेस। पहला क्या था, स्टिमेटिंग मैन पावर रिक्वायरमेंट। आपने मैन पावर रिक्वायरमेंट को स्टिमेट किया कि आपको कितने मैन पावर की ज़रूरत है, उसके अकॉर्डिंग लोगों, उसके अकॉर्डिंग आपने एडवर्टाइजमेंट पब्लिश किया। फिर एडवर्टाइजमेंट इस वे में पब्लिश करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उस जॉब के लिए अप्लाई करें। ओके,
So the third step of the staffing process is a selection. What is a selection? After the estimating manpower requirement, after a motivate to the external and internal sources of the recruitment of existing employee to apply for such job, it is called recruitment. Recruitment में हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को क्या करते हैं, invite करते हैं कि please come and apply for this job. And selection means choosing the best person out of the pool of the prospective candidate developed through recruitment. यानी recruitment के through हमने जो बहुत ज़्यादा एक prospective candidate का pool बनाया हुआ है, या कह सकते हो एक बहुत बड़ा समूह बनाया है, group बनाया है, उसमें से जो आपके लिए best है उस job के लिए, यानी उसको हम क्या करते हैं, job देते हैं. यानी selection is done through a process which involves like a screening test. और यू नो वेरी वेल सेलेक्शन प्रोसेस है वेरी लेंदी. इसमें हम प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग करते हैं, इंटरव्यू लेते हैं, सेलेक्शन टेस्ट लेते हैं, उनका इंटरव्यू लेते हैं और उसके बाद उनको हम जॉब देते हैं. सो द थर्ड स्टेप ऑफ द रिक्रूटमेंट अंडर द सेलेक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट इंश्योर दैट द ऑर्गेनाइजेशन गेट्स द मोस्ट सुटेबल कैंडिडेट out of various applicants. It enhances of the self-esteem and the prestige of those organized and convey to them the seriousness with which the things are done in the organization. यानी कि selection process से हम पहले तो most suitable candidate को select करते हैं और इससे एक organization की seriousness झलकती है कि हम उस job में एक सही applicant या सही candidate को select करने के लिए कितने serious हैं. Applicant who cross all the hurdles of selection process, जो एप्लीकेंट्स सेलेक्शन प्रोसेस के सारे हर्डल्स को क्रॉस करता है, आर ऑफर्ड एन एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट. उन्हें हम एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट के लिए क्या करते हैं, ऑफर करते हैं. सो दिस इज अ थर्ड स्टेप ऑफ द स्टाफिंग प्रोसेस. द फोर्थ वन इज अ प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन. व्हाट इज अ प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन? आफ्टर सेलेक्शन कैंडिडेट इज असाइंड अ सुटेबल जॉब. सेलेक्शन के बाद कैंडिडेट को हम उसके लिए जॉब देते हैं जिसके लिए हमने उसको सेलेक्ट किया है, लेकिन उसके लिए दो स्टेप अपनाते हैं, एक प्लेसमेंट और ओरिएंटेशन. Placement मतलब refers to assigning specific job to the candidate selected for appointment. After placement, employees need induction or orientation. Basically, जब कोई नया employees organization में select होके आता है तो उस selected employees को हम उसके job के nature, organizational behavior के बारे में उसको बताते हैं कि ये organization किस culture को adopt करता है, यहाँ पर कैसे काम करना है. वहीं orientation एक इंट्रोड्यूस एक टेक्निक है जिसे हम एम्प्लॉयज़ को इंट्रोड्यूस कराते हैं बाकी अदर एम्प्लॉयज़ से, ताकि वो ऑर्गेनाइजेशन के रूल्स एंड पॉलिसी के साथ फैमिलराइज हो सके. उस एम्प्लॉयज़ को हम ब्रीफ प्रेजेंटेशन देते हैं अबाउट द कंपनी और उसके सुपीरियर सबऑर्डिनेट और उसके कलीग्स के साथ उसका इंट्रोडक्शन कराते हैं. सो प्लेसमेंट मतलब सेलेक्टेड कैंडिडेट को स्पेसिफिक जॉब असाइन करना, और ओरिएंटेशन का मतलब होता है एम्प्लॉयज़ को, सेलेक्टेड एम्प्लॉयज़ को अदर एम्प्लॉयज़ के साथ और ऑर्गेनाइजेशन के रूल्स एंड पॉलिसी के साथ फैमिलराइज करना, और उसे उस कंपनी के बारे में ब्रीफ प्रेजेंटेशन देना, सुपीरियर सबॉर्डिनेट कलीग्स के बारे में इंट्रोडक्शन कराना, बेसिकली फॉर्मल वे होता है. और फिफ्थ स्टेप होता है आपका स्टाफिंग प्रोसेस का ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट. अब आप बताओ, हमने उस कैंडिडेट को रिक्रूट किया, कई सारे कैंडिडेट को रिक्रूट किया, मोटिवेट किया, उसमें से बेस्ट कैंडिडेट को सेलेक्ट किया, फिर उसको प्लेसमेंट कराई यानी उसको जॉब दिया, उसको उसके कलीग्स के साथ सबॉर्डिनेट एंड सुपीरियर के साथ फैमिलराइज किया. अब उसकी बारी होती है ट्रेनिंग की, क्योंकि यू नो वेरी वेल ट्रेनिंग इज अ पार्ट ऑफ द लाइफ एंड डेवलपमेंट इज मच मोर देन द ट्रेनिंग. ट्रेनिंग में हम लोग क्या करते हैं, एम्प्लॉयज़ को उस पर्टिकुलर जॉब के बारे में उसकी नॉलेज एंड कॉम्पिटेंसी को बढ़ाते हैं. सो दिस स्टेप इम्प्रूविंग द जॉब नॉलेज एंड कॉम्पिटेंसी इन ऑर्डर टू इनेबल देम टू परफॉर्म देयर जॉब इफिशियंटली. इट मोटिवेट्स द एम्प्लॉय टू कॉन्ट्रीब्यूट मोर टू ऑर्गेनाइजेशनल इफेक्टिवनेस एंड एफिशियंसी. ऑर्गेनाइजेशन हैव आइदर इन हाउस training center or have tie up with the some institution to provide training to their employees. By offering opportunity for career advancement, organization are not only able to attract but also retain in talented people. So in the training and development step of the staffing process, hum kya karte hain,
उस एम्प्लॉयज़ के अंदर जो एग्जिस्टिंग नॉलेज है, एक्सपीरियंस है, कॉम्पिटेंसी है रिगार्डिंग द पर्टिकुलर जॉब, उस इफ़िशेंसी को हम बढ़ाते हैं, ठीक है। और उस इससे क्या होता है, एम्प्लॉयज़ मोटिवेट होते हैं और जिससे ऑर्गेनाइजेशन इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी बढ़ती है, टाइम पे वर्क भी कंप्लीट होता है और ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन रिसोर्स होता है, यानी मिनिमम वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज होता है। और उसके साथ ही साथ उसके कैरियर के एडवांसमेंट की भी अपॉर्चुनिटी आती है, यानी कि अगर वो एम्प्लॉयज़ प्रमोट होता है उस ऑर्गेनाइजेशन में, ये भी अच्छी बात है, या फिर किसी अदर ऑर्गेनाइजेशन में जाकर अपना, अपनी कंपनी का या फिर अपने देश का नाम रोशन करता है, सो दिस बिकम अ पॉसिबल फॉर द फिफ्थ स्टेप ऑफ द स्टाफिंग प्रोसेस, दैट इज ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। सो इट इज़ ऑल अबाउट द स्टाफिंग प्रोसेस। बेसिकली अगर हम स्टाफिंग प्रोसेस की बात करते हैं तो उसमें हम लोग इंक्लूड करते हैं इन द फर्स्ट स्टेप ऑफ द स्टाफिंग प्रोसेस, दैट इज एस्टिमेटिंग द मैन पावर रिक्वायरमेंट, सेकेंड वी आर टॉकिंग अबाउट द रिक्रूटमेंट, थर्ड वी आर टॉकिंग अबाउट द सेलेक्शन, फोर्थ इज अ प्लेसमेंट ओरिएंटेशन, फिफ्थ इज द ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। बट यू नो वेरी वेल, लास्ट वीडियो में उन्होंने पढ़ा था ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट। स्टाफिंग इज़ अ वेरी नैरो कॉन्सेप्ट, बट इन द सम ऑफ द बिगेस्ट ऑर्गेनाइजेशन यू नो वेरी वेल, अ सेपरेट ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट और डिपार्टमेंट विल बी क्रिएटेड। यानी बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन, बड़े बड़े कंपनीज एक अलग से डिपार्टमेंट बनाती है स्टाफिंग प्रोसेस के लिए, स्टाफिंग के लिए, जैसे ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट। तो छोटे छोटे ऑर्गेनाइजेशन क्या करते हैं, वो स्टाफिंग प्रोसेस से क्या करते हैं, रिक्रूटमेंट करते हैं, सिलेक्शन करते हैं, बट बड़ी कंपनीज़ क्या करती हैं, अलग से ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट डिपार्टमेंट क्रिएट करती हैं। लेकिन जब कोई ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट होता है तो उसका काम सिर्फ और सिर्फ ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट तक ही नहीं रहता, उसके बाद वो परफॉर्मेंस अप्रेजल, प्रमोशन एंड कैरियर प्लानिंग एंड कंपनसेशन जैसे स्टेप्स भी स्टाफिंग प्रोसेस में इंक्लूड करते हैं। बट अगर आपसे बेसिकली छोटे ऑर्गेनाइजेशन के लिए अगर पूछा जाए व्हाट आर द स्टेप्स ऑफ द स्टाफिंग प्रोसेस, सो वी विल टेल अबाउट द फाइव स्टेप ऑफ द स्टाफिंग प्रोसेस, एस्टिमेटिंग मैन पावर रिक्वायरमेंट, रिक्रूटमेंट, सेलेक्शन एंड प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन, एंड नंबर फिफ्थ इज द ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। बट व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द लार्ज फर्म, बिगेस्ट फर्म लाइक रिलायंस, लाइक अंबानी ग्रुप, अदानी ग्रुप, तो ये सारी कंपनीज और आप बिग फ्यूचर ग्रुप के बारे में जानते होंगे, ये सब जब अपने यहाँ स्टाफिंग प्रोसेस रिक्रूट करते हैं, स्टाफिंग प्रोसेस क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं, तो वो सिर्फ और सिर्फ फाइव स्टेप तक ही लिमिट नहीं रहते हैं, उसके अलावा भी और भी बहुत सारे स्टेप्स को इन्वॉल्व करते हैं। तो चलते हैं इस पर, वो डिस्कस करते हैं द थ्री मोर स्टेप फॉर द फर्म विदाउट सेपरेट HRD, दैट इज़ अ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट। द थ्री मोर स्टेप फॉर फर्म विदाउट सेपरेट HRD। इन सर्टेन स्मॉल फर्म्स देर इज अ नो सेपरेट ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट, इन सच केसेस लाइन मैनेजर्स इज रिक्वायर्ड टू परफॉर्म थ्री मोर स्टेप्स। इन इट मीन्स इन एडिशन टू द फाइव स्टेप द स्टाफिंग प्रोसेस विल इंक्लूड थ्री मोर स्टेज। यानी जो बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वो ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट अलग से अपने ऑर्गेनाइजेशन में इस्टेब्लिश करते हैं, बट जो ऑर्गेनाइजेशन स्मॉल होते हैं उस सिचुएशंस में वो इन द स्टाफिंग प्रोसेस इट रिक्वायर्स थ्री मोर स्टेप्स, एंड दीज स्टेप्स विल बी इंक्लूडेड इन द स्टाफिंग प्रोसेस। सो द सिक्स स्टेप्स, दैट इज एन परफॉर्मेंस अप्रेजल। सो परफॉर्मेंस अप्रेजल रेफर्स टू द सिस्टमैटिक इवेल्युएशन ऑफ एम्प्लॉयज परफॉर्मेंस अगेंस्ट प्री डिटरमाइंड स्टैंडर्ड एंड देयर पोटेंशियल फॉर डेवलपमेंट। मतलब परफॉर्मेंस अप्रेजल एक तरह का सिस्टमैटिक इवेल्युएशन है एम्प्लॉयज के परफॉर्मेंस का अगेंस्ट प्री डिटरमाइंड स्टैंडर्ड। मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन में किसी एम्प्लॉयज को पर्टिकुलर जॉब असाइन करने के बाद हम क्या करते हैं, उस एम्प्लॉयज़ की परफॉर्मेंस को इवेल्युएट करते हैं कि उसने प्री डिटरमाइंड स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग वर्क किया है कि नहीं किया है, और इससे उसके डेवलपमेंट के पोटेंशियल को चेक किया जाता है कि वो अपने लाइफ में या अपने कैरियर में वो कितनी डेवलप करेगा। द स्टैंडर्ड आर मेड नोन टू द एम्प्लॉयज़ इन एडवांस। एम्प्लॉयज़ को जो स्टैंडर्ड्स हैं, जो टारगेट्स हैं, वो पहले से बता दिए जाते हैं। एंड सुपीरियर इज़ टू बी प्रोवाइड फीडबैक ऑन देयर परफॉर्मेंस, और सुपीरियर से उनसे परफॉर्मेंस के बेसिस पे फीडबैक लिया जाता है।
The aim is determine potential of an employees for later assignments, promotion and transfer. और employees के potential को determine करना या उसको check करना इसलिए ज़रूरी होता है ताकि हम उनका promotion या फिर transfer कर सकें easily on the basis of their work. और उनको future में किस तरह का assignment देना ये भी basically इस बात पे depend करता है. All organization have some formal and informal means of appraising the employee's performance. हर तरह के organization चाहे formal तरीके से चाहे informal तरीके से अपने employees के performance को appraise करते हैं यानी evaluate करते हैं. The process of performance appraisal will include defining the job, appraising performance and providing feedback. So basically अगर हम लोग बात करें what is a performance appraisal? Performance appraisal process or the steps of the staffing process in all types of the firm to determine the potential of the employees, to evaluate their work and determine the chances of their development. So the seventh step of the staffing process of promotion and career planning. You know very well what is the meaning of promotion and what is the meaning of career planning. Organization must encourage the employees to grow and realize their full potential. It becomes necessary for all organization to address careers related issues and promotional avenues to serve employees long term interest. It means ki ek organization mein apne employees ko ek organization mein employees ki performance ko praise karta hai taki on the basis of their performance हम उसको प्रमोट कर सकें और उसके फ्यूचर कैरियर प्लानिंग को डिज़ाइन कर सकें. बेसिकली प्रमोशन आर एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ द पीपल्स कैरियर क्योंकि हर एम्प्लॉयज़ के कैरियर के सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है उसके प्रमोशन कि वो जिस डेजिग्नेशन या जिस पोस्ट पे वो वर्क कर रहा है नाउ इन द फ्यूचर दे विल बी वर्क ऑन द हायर अथॉरिटीज़ जिससे उसका पे भी बढ़ता है उसकी पर्सनैलिटी भी डेवलप होती है और उसका रैंक भी इंक्रीज होता है. Promotion refers to the advancement of an employee in the management hierarchy. Promotion is generally accompanied by the greater job responsibility, more say, higher status and greater prestige. It means with the help of the seventh step of the staffing promotion planning, with the help of the seventh step of the staffing process, that is in promotion and career planning, it is done after the performance appraisal. Once the performance appraisal completed, now we will look upon the promotion and the career planning of the particular employee. Yani us employees ke performance ko appraise karne ke baad hum uske future promotions and future career planning ke bare mein discuss karte hain ya fir sochte hain कि उसे उसकी परफॉर्मेंस कैसी है. अगर उसकी परफॉर्मेंस अप टू मार्क है तो हम उसको और चैलेंजिंग वर्क देते हैं उसके उसको प्रमोट करते हैं उसको स्टेटस बढ़ाते हैं उसकी सैलरी बढ़ाते हैं और उसके फ्यूचर की जो कैरियर प्लानिंग है वो भी इंक्रीज करते हैं यानी और इफेक्टिव बनाते हैं. सो दिस इज़ द सेवेंथ स्टेप ऑफ द स्टाफिंग प्रोसेस. नाउ वी आर मूविंग टू द थर्ड एंड द लास्ट स्टेप ऑफ द स्टाफिंग प्रोसेस दैट इज़ एन कंपनसेशन. So what is in compensation? Financial benefit plays an important role in attracting and retaining a competent group of employees. So managers should develop a sound compensation policy. You know very well ki money is an important factor for the employees. And it is a very important factor for the motivation of any employees. So in the staffing process, on the basis of their performance, on the basis of their promotion, on the basis of their job assignment, it is very important to determine their suitable compensation because human resources are very important sources for any businesses. So it is a responsibility of every organization to provide a sufficient and adequate compensation amount of compensation to their employees. The price of the job needed to be determined. Compensation refers to the form of pay or rewards given to employees. Yani basically compensation ka matlab hota hai ki hum apne employees ko kya pay kar rahe hain ya kya reward de rahe hain. The compensation policy is significantly influenced by company's financial growth. You know very well ek
एक ऑर्गेनाइजेशन अपने एम्प्लॉयज को उतना ही कंपनसेशन दे सकती है जितनी उसकी फाइनेंशियल स्ट्रेंथ होगी। सैलरी ऑफर्ड बाई कॉम्पिटेटिव फर्म, कॉम्पिटेटिव फर्म उसी पोस्ट और उसी जॉब के लिए क्या सैलरी दे रही है, गवर्नमेंट ने क्या रूल्स बनाया है जस्ट लाइक अ लेबर लॉज एंड बार्गेनिंग पावर ऑफ ट्रेड यूनियन एंड कंपनी पॉलिसी, यानी कंपनी और ट्रेड यूनियन के बीच में कैसी बार्गेनिंग पावर, यानी बेसिकली जो कंपनसेशन होता है उसका मतलब होता है कि हम कितना पे या रिवॉर्ड अपने एम्प्लॉयज को दे रहे हैं, पॉइंट नंबर वन। और ये कंपनसेशन डिसाइड होता है कंपनीज की फाइनेंशियल स्ट्रेंथ के बेसिस पे, कॉम्पिटेटिव फर्म कितना सैलरी पे करी है फॉर द पर्टिकुलर जॉब, गवर्नमेंट ने क्या रूल्स बनाए हैं लेबर एक्ट के थ्रू, एंड बार्गेनिंग पावर कैसी है ट्रेड यूनियन कंपनी पॉलिसी, यानी कंपनी की पॉलिसी और ट्रेड यूनियन के बीच में कैसी बार्गेनिंग की गई है, किसी पर्टिकुलर जॉब के लिए हम कितना कंपनसेशन पे कर सकते हैं। इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट दी कंपनसेशन इन डिटेल, सो यू कैन सी दैट इट मे बी इन द फॉर्म ऑफ, कंपनसेशन के दो फॉर्म होते हैं, फर्स्ट इज अ डायरेक्ट फाइनेंशियल पेमेंट एंड सेकेंड इज अ इनडायरेक्ट पेमेंट्स।